ये वीडियो पोल खोलता है बिहार के बदहाल शिक्षा व्यवस्था की। ये वीडियो पोल खोलता है शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पाठक के शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के फरमान की। ये वीडियो पोल खोलता है बिहार के सरकारी स्कूलों की। कभी खिचड़ी की जगह जहर तो कभी पढ़ाई के बजाय गुरुजी के खर्राटे। देखिए, बदहाल शिक्षा व्यवस्था की पोल खोलता ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। ये वीडियो जमुई के चकाई प्रखंड के कियाजोरी स्कूल का बताया जा रहा है। बच्चों को कक्षा में पढ़ाने के बजाय टोला सेवक दिनेश तुरी कुर्सी पर घोर निद्रा में आराम फरमाते नजर आ रहे हैं। देखिए, तुरी की प्यारी कुर्सी और उनकी प्यारी नींद के आगे कुछ नहीं। टीचर क्लासरूम में बच्चों को पढ़ाने की जगह खर्राटे मारते नजर आ रहे हैं। टीचर की कुर्सी पर सोने का वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ये वीडियो बिहार की शिक्षा व्यवस्था को मुंह चिढ़ाते दिख रहा है। वायरल हो रहे वीडियो में सरकारी विद्यालय के बच्चों को पढ़ाने गए शिक्षक अपनी कुर्सी पर बैठकर आराम फरमा रहे हैं। वहीं पास में जमीन पर बैठे बच्चे आपस में खूब बात करते नजर आ रहे हैं, जिसका वीडियो तेजी से वायरल है। ये वीडियो बिहार की शिक्षा व्यवस्था और सरकार के सरकारी स्कूलों को लेकर किए गए सभी दावों को ठेंगा दिखा रहा है। बिहार में स्कूलों की हालत किसी से छिपी नहीं है। इसी बीच बिहार में शिक्षा व्यवस्था की पोल खोलने वाला ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसने बिहार सरकार की एक बार फिर से फजीहत करा दी। सरकारी स्कूलों की बदहाली की पोल खोल रहा ये वीडियो कई सवाल पैदा करता है। सबसे बड़ा सवाल ये कि जब स्कूल में ड्यूटी पर तैनात शिक्षक क्लासरूम में बच्चों के सामने ही सोएंगे तो बच्चों का विकास कैसे होगा। एक तरफ बिहार सरकार जहां बच्चों के उज्जवल भविष्य और विकास के लिए प्रयासरत है, वहीं दूसरी तरफ स्कूलों से आए दिन इस तरह के वीडियो वायरल होते रहते हैं। जमुई से राकेश सिंह की रिपोर्ट, बिहार।